Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening to everyone present on that side. I will again welcome each and every one of the class 10th on the same platform of the Live Physics VK channel. So, as you all know that we have done something in the chapter named as the magnetic effect of the current, means we studied about that whenever there is a beam current passes through any conducting wire, there would be a magnetic field around it. हमने उसकी डायरेक्शन निकालना सीखा, हम लोगों ने उसके फॉर्मूले सीखे एंड न्यूमेरिकल्स, एंड द लास्ट लेक्चर जो हम लोगों ने किया, इफ आई रिवाइज इट, सो वी डिस्कस अबाउट दी वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट मैग्नेटिक इफेक्ट ड्यू टू इलेक्ट्रिक करंट, अ डिवाइस जिसे हम लोग बुलाते हैं सोलेनॉइड और द इलेक्ट्रोमैग्नेट. सो टिल देन अब तक हमारा फोकस था मैग्नेटिक इफेक्ट की वजह से. दैट मींस Whenever the current passes through wire, तो उसके चारों तरफ magnetic field होगा. अभी तक focus वहाँ पे था. अब इस focus को थोड़ा सा enhance लेके जाते हैं. So we have a wire, okay, which carries the current, जिसकी वजह से magnetic field है. तो एक wire है, जिसके पास अपना एक current है, and because of that current through that wire, there is a magnetic field around it. अब क्या होगा? अगर हम इस current carrying wire को, if we place this current carrying wire in some other source of magnetic field, okay, इस current carrying wire को अगर किसी और की magnetic field में रख दे तो क्या हो? तो हम इस point को discuss करने वाले हैं इस lecture में. But before that मुझे एक और topic को elaborate रखना है आप लोगों के साथ, and that topic is force acting on, please, an important one, force acting on moving charge particle. Moving charge particle in uniform magnetic field. In uniform magnetic field means what we are going to study. First of all, पहले इस चीज पे ध्यान दे लेते हैं, फिर उस point पे आऊंगा जो point मैंने अभी आपसे discuss किया. That means we have a charge particle here. हमारे पास एक चार्ज पार्टिकल है, ओके? सो दैट चार्ज पार्टिकल, यू ऑल नो दैट ऑल द चार्ज पार्टिकल कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू कैटेगरीज. नंबर वन, आइदर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, जिसे हम लोग जनरली इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे इलेक्ट्रॉन के नाम से जानते हैं, एंड नंबर टू इज पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल. अगर सबसे बेसिक या सबसे छोटी यूनिट बात करो तो उसे हम प्रोटोन के नाम से जानते हैं. सो वी हैव टू टाइप्स ऑफ द चार्ज पार्टिकल. इफ दैट चार्ज पार्टिकल इज मूविंग, अगर वो चार्ज पार्टिकल क्या कर रहा है, मूव कर रहा है, कहां पे, इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, तो क्या होगा? तो पहली बात उस पे आ जाते हैं. सो एवरीवन, लेट्स स्टार्ट विद दैट. सो इमेजिन दैट आई हैव अ रीजन, मेरे पास एक रीजन है मैग्नेटिक फील्ड का. ओके, आई थिंक ऑल आर क्लियर दैट आई एम ड्रॉइंग द मैग्नेटिक फील्ड बाय द सिंबल ऑफ क्रॉस. मैं मैग्नेटिक फील्ड का सिंबल क्रॉस यूज कर रहा हूं. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट? The magnetic field symbol is cross. It means magnetic field का direction कहाँ है? Inward. And let's suppose we have a magnetic field B. हमारे पास एक magnetic field है जिसका back strength कितना है? B. You all know that the symbol for the magnetic field is capital B. Biot Savart से pick किया गया है. But first of all, one of the most important thing is that the magnetic field is uniform in nature. Uniform word means the amount or the strength of the magnetic field is constant at every point. Yani magnetic field ka strength har point pe constant hai. Aur agar aap us diagram ko dhyan se dekhen, that I try ki hum logo ne jo cross banaye hain wo barabar barabar gap pe hain ek dusre se. Means the magnetic field lines jo hongi wo ek dusre se equally space hain. Yani the crowdedness is equally parallel. यानी मैग्नेटिक फील्ड का जो क्राउड है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे क्राउड बहुत ज्यादा है मैग्नेटिक फील्ड का, यहाँ पे बहुत दूर दूर है, तो क्राउड इज यूनिफॉर्म. और ये तो हम जानते हैं, मोर बी द क्राउड मोर बी द स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. तो यहाँ पे हम लोगों ने क्राउड को बराबर रखा है बिकॉज वी वॉन्ट टू टेक द मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म. यानी अगर मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे 1 टेस्ला है तो यहाँ पे भी कितना होगा? 1 टेस्ला. यहाँ पे 1 टेस्ला means every point, जिस region में magnetic field लग रहा है, हर point पे magnetic field कितना होगा? 1 टेस्ला, यानी constant. So this is the meaning of uniform magnetic field. Now
इन दिस मैग्नेटिक फील्ड अब हम क्या करने वाले हैं, वी विल अलाउ टू एंटर अ चार्ज पार्टिकल. सो लेट सपोज वी हैव अ चार्ज पार्टिकल क्यू. हमारे पास एक चार्ज पार्टिकल है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है वो हम डिस्कस करेंगे. ओके, फॉर एन एग्जांपल, सो लेट सपोज वी हैव अ चार्ज पार्टिकल क्यू विच इज एंटरिंग इन टू द मैग्नेटिक फील्ड विद द वेलोसिटी वी. एक चार्ज पार्टिकल है जो मैग्नेटिक फील्ड में एंट्री मार रहा है. सीधी सी बात है, वो एंट्री मार रहा है इसके अंदर जहां पे मैग्नेटिक फील्ड है, बट इट इज एंटरिंग विद द यूनिफॉर्म वेलोसिटी v. v वेलोसिटी से एंटर कर रहा है एट एंगल थीटा. सो व्हाट इज द थीटा, मैं पहले इस चीज को दिखा देता हूं. थीटा स्टैंड्स फॉर एंगल बिटवीन वेलोसिटी एंड मैग्नेटिक फील्ड. मैग्नेटिक फील्ड भी एक वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि इसकी डायरेक्शन होती है, और वेलोसिटी के बारे में तो आप 9th क्लास से जानते हैं, इट इज आल्सो वेक्टर क्वांटिटी. सो हम लोग लिख सकते हैं थीटा स्टैंड्स फॉर एंगल बिटवीन द वेलोसिटी वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर. वेलोसिटी किसके पास है, चार्ज पार्टिकल के पास है, और मैग्नेटिक फील्ड हमारे गिवन रीजन में है. ओके, अब चार्ज पार्टिकल की जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी होगी अब वो भी थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं कि वो है क्या. सो direction of v vector, direction of v vector of charged particle is taken as equivalent. इस पॉइंट पे बहुत इंपॉर्टेंटली ध्यान देंगे, it will be taken as equivalent to direction of equivalent to what? Direction of current due to charge particle. Due to charge particle means velocity vector का, यानी charge particle की velocity vector का direction क्या होगा. तो हम लोग velocity vector का direction उसी direction में लेते हैं जिस direction में charge particle की वजह से current होगा. अभी बात करते हैं उसके ऊपर. तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले इस टॉपिक को ध्यान में रखते हैं. तो टॉपिक क्या बोल रहा है, दैट व्हेनेवर अ चार्ज पार्टिकल, जब भी एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है, व्हेनेवर अ चार्ज पार्टिकल एंटर्स अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड विद सर्टेन वेलोसिटी, इट एक्सपीरियंस अ फोर्स. उसे एक फोर्स एक्सपीरियंस होगा. हाउ, कि कैसे होने वाला है, तो पहले बात करते हैं. तो ये आपका क्या है, This is our magnetic field region, यानी ये हमारे magnetic field का इलाका है. चलिए मैं इसे dotted dotted line में इस इलाके की boundary बना देता हूँ. So this is the region of the magnetic field, okay? जिसमें magnetic field inward लग रहा है, but हर जगह magnetic field का strength equal है. In this region, a charged particle q with the velocity v enters. तो एक charged particle v velocity से enter कर रहा है. तो अब बात सुनिए, who is entering? A चार्ज पार्टिकल. और एंट्री कर रहा है इसका मतलब क्या है, मींस वो मोशन में है. सो चार्ज पार्टिकल इज मूविंग. तो चार्ज पार्टिकल क्या कर रहा है, मूव कर रहा है. एंड वी ऑल नो दैट फ्रॉम दी प्रीवियस चैप्टर, यानी इलेक्ट्रिसिटी में हम लोगों ने सीखा दैट व्हेनेवर द चार्ज पार्टिकल मूव्स, मींस द फ्लो ऑफ चार्ज पार्टिकल पर यूनिट टाइम इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग एन इफेक्ट. And that effect is called as current. यानी जब ये चार्ज पार्टिकल मूव करेगा तो डेफिनेटली जब भी चार्ज फ्लो करता है, मूव करता है, तो करंट बनेगा. तो कहीं ना कहीं इस चार्ज पार्टिकल के मूव करने की वजह से एक करंट इफेक्ट जरूर बनेगा. क्या बनेगा, एक करंट इफेक्ट बनेगा. अब अभी अभी यानी इस चैप्टर में हम लोगों ने सीखा है कि जब भी करंट इफेक्ट होता है, whenever there is a current, there would be a magnetic field around it. जब भी करंट होगा तो उसके चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड होगा, ये ओरियस्टेड ने प्रूफ किया है, और इसी को ही हम लोग बायोट सेबेट्स की हेल्प से आगे तक प्रोसीड करते लेके आए. तो कहानी क्या हुई, चार्ज पार्टिकल है जो कि मूव कर रहा है. तो चार्ज पार्टिकल अगर मूव करता है, द चार्ज पार्टिकल मूव्स, देयर वुड बी अ करंट. और अगर करंट है तो मैग्नेटिक फील्ड है. बट ये मैग्नेटिक फील्ड किसकी है, इस करंट की वजह से. ये करंट किसकी वजह से आया, मोशन की वजह से. किसके मोशन की वजह से, चार्ज पार्टिकल.
यानी आप कह सकते हो ये चार्ज पार्टिकल इस मैग्नेटिक फील्ड के प्रोडक्शन की वजह से या प्रोडक्शन में रिस्पॉन्सिबल है. सो दिस चार्ज पार्टिकल इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोडक्शन ऑफ दिस मैग्नेटिक फील्ड. तो ये मैग्नेटिक फील्ड कहां से आई? इस चार्ज पार्टिकल की वजह से आई. अब आ जाओ इस मैग्नेटिक फील्ड पे. ये मैग्नेटिक फील्ड क्या है? दिस इज दैट मैग्नेटिक फील्ड विच वी आर प्रोवाइडिंग अर्लियर. ये वो मैग्नेटिक फील्ड है जो उस गिवन रीजन में हम लोग पहले से ही प्रोवाइड कर रहे हैं. तो अब देखिए, तो अब ये चार्ज पार्टिकल अगर इस रीजन में एंट्री मारता है, इफ दिस चार्ज पार्टिकल एंटर्स इनटू दिस रीजन, तो बताइए इस गिवन रीजन में कितना मैग्नेटिक फील्ड हो गया? सो देयर वुड बी कितना मैग्नेटिक फील्ड? देयर वुड बी टू मैग्नेटिक फील्ड्स. फर्स्ट जो ऑलरेडी हम लोग पहले से प्रोवाइड करवा रहे हैं ये तो है, बट देयर वुड बी अनदर मैग्नेटिक फील्ड. वो कहां से आई? ड्यू टू मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल. चार्ज पार्टिकल मूव करेगा तो करंट इफेक्ट बनेगा, करंट इफेक्ट बनेगा तो मैग्नेटिक फील्ड तो होगी. तो इसका मतलब इस इलाके में, इस रीजन में कितनी मैग्नेटिक फील्ड हो गई? दो. अब ये डायलॉग और ये तो आपने सुना होगा कि एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती, तो थोड़ा बहुत हिंदी या फिर ये मुहावरे टाइप में प्लीज सीखें हम लोगों के लेक्चर्स की वजह से. सो पॉइंट इज दैट एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती. सीधी सी बात है, जब एक ही जगह पे दो एक जैसी चीजें आ जाती हैं तो उनमें कुछ ना कुछ इफेक्ट होना शुरू होता है. लाइक जब एक ही जगह पे दो चार्ज पार्टिकल प्रेजेंट हो, ओके, चाहे वो चार्ज पार्टिकल सेम नेचर के हो, चाहे वो चार्ज पार्टिकल अपोजिट नेचर के हो, बट कुछ ना कुछ वहां पे इफेक्ट होता है. अगर सेम नेचर के चार्ज पार्टिकल आते हैं, लाइक बोथ द चार्ज पार्टिकल जो एक जगह पे बैठे हुए हैं बट दोनों पॉजिटिव हैं, तो डेफिनेटली देयर वुड बी रिपल्शन. यू नो दैट लाइक चार्जेस रिपेल ईच अदर. अगर दोनों नेगेटिव हैं तो भी रिपेल करेंगे, अगर एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है तो भी अट्रैक्ट होगा. यानी जब भी दो सिमिलर चीजें एक ही जगह पे इकट्ठा होती हैं तो वहां पे हमेशा कुछ ना कुछ जनरेट होता है, और वो कुछ ना कुछ जो चीज जनरेट होती है वो जनरली फोर्स होती है. तो जब दो चार्ज पार्टिकल एक जगह पे इकट्ठा होते हैं तो वहां पे फोर्स होता है. आइदर दैट फोर्स इज अट्रैक्टिव और आइदर दैट फोर्स इज रिपल्सिव, दैट डिपेंड अपॉन द नेचर ऑफ द चार्ज. सो वो हमारा इलेक्ट्रिकल फोर्स हो गया. बट जब दो मैग्नेटिक इफेक्ट एक ही जगह पे, एक मैग्नेटिक इफेक्ट जो ऑलरेडी हम लोग देख रहे हैं, एक मैग्नेटिक इफेक्ट जो चार्ज पार्टिकल के मोशन की वजह से हुआ, तो इस बात को याद रखिए ये तभी बनेगा मैग्नेटिक फील्ड जब चार्ज पार्टिकल मोशन में होगा. तो दो चीजें चाहिए आपको. फर्स्ट थिंग यू रिक्वायर्ड चार्ज पार्टिकल. पहली चीज आपको चार्ज पार्टिकल चाहिए. आप न्यूट्रल पार्टिकल को वर्क नहीं कर सकते. लाइक इफ आई गिव यू एग्जांपल, न्यूट्रॉन इज मूविंग. क्या मूव कर रहा है? न्यूट्रॉन. तो न्यूट्रॉन का चार्ज कैसा है? न्यूट्रल. अब वो चार्ज ही नहीं है तो उसके मोशन करने से कोई करंट इफेक्ट बनेगा? नो. तो न्यूट्रल चीज जब भी मूव करती है तो उसके मोशन की वजह से कोई करंट इफेक्ट नहीं बनेगा. जब करंट इफेक्ट ही नहीं बनेगा तो मैग्नेटिक फील्ड होगी नहीं, तो रीजन में केवल कितनी मैग्नेटिक फील्ड होगी? एक. तो कुछ नहीं होगा. ये वैसा ही है जैसा आप लोग एक चार्ज पार्टिकल लिया है और एक न्यूट्रल बॉडी लिया है. ओके, हाँ, 12th क्लास में आप लोग इसे और भी सीखेंगे कि चार्ज पार्टिकल और न्यूट्रल बॉडी में भी कुछ ना कुछ होता है इफेक्ट. बट अभी के लिए अगर आप ये सोचो कि आपने एक चार्ज पार्टिकल और एक न्यूट्रल बॉडी को पास में रखा, या दोनों ही न्यूट्रल बॉडी हैं, तो इससे भी कुछ नहीं होने वाला. और अगर आपको बेस्ट एग्जांपल दूं, जैसे आप मैग्नेट ही ले लीजिए, आपके पास एक मैग्नेट है जिसके अपना नॉर्थ पोल और साउथ पोल है. अब आप दूसरी चीज एक ऐसी चीज ले आए जो नॉन मैग्नेट है या मैग्नेटिक बिहेवियर नहीं शो करती, जैसे आप लोग लेके आ गए प्लास्टिक, ग्लास, कांच लेके आ गए, कुछ भी लेके आ गए जो नॉन मैग्नेटिक है, तो एक तो मैग्नेटिक है पर जो दूसरा वाला है उसके पास कोई मैग्नेटिक इफेक्ट है ही नहीं. तो अगर मैग्नेट को ग्लास के पास रखते हो या ग्लास को मैग्नेट के पास रखते हो, क्या होने वाला? कुछ नहीं होने वाला. दोनों आराम से बैठे रहेंगे. भाई ये अलग है, ये अलग है, कुछ नहीं होने वाला. बट अगर एक मैग्नेट के पास दूसरा मैग्नेट ले आओ या दूसरी ऐसी बॉडी ले आओ जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी दिखा सकता है, जैसे आयरन बहुत अच्छा दिखाता है, और अगर ऐसा करते हो तो कुछ ना कुछ तो होने वाला है. फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है आयरन को अगर मैग्नेट के पास ले आते हैं, और कुछ बॉडीज ऐसी हैं जिनमें वो रिपल्शन भी दिखाता है. वो मैं आपके साथ, ऑब्वियसली बात है हम एनटीएससी को डील कर रहे हैं, तो जब हम इसे मैग्नेटिक इफेक्ट को खत्म करेंगे तो हम उस चीज पे भी आएंगे. सो पॉइंट इज दैट चार्ज पार्टिकल होना जरूरी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है. और सबसे सेकेंड और सबसे इंपॉर्टेंट दूसरी चीज जो इंपॉर्टेंट है वो है मोशन. तो ये जो दोनों स्टार बना रहा हूं ना मैं यहाँ पे, ये दोनों सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि उसके पास मोशन भी होना चाहिए.
अब मान लीजिए आपने चार्ज पार्टिकल तो ले लिया बट आप उसे मूव नहीं कर रहे हो, यू आर नॉट मूविंग दैट, वो रेस्ट पे बैठा बेचारा चुपचाप। तो जब चार्ज पार्टिकल मूव ही नहीं करेगा, देयर वुड बी नो फ्लो। इफ देयर इज नो फ्लो ऑफ द चार्ज, डेफिनेटली करंट ही नहीं बनेगा, करंट नहीं बनेगा तो मैग्नेटिक इफेक्ट भी नहीं बनेगा। तो दोनों चीजें चाहिए, चार्ज पार्टिकल भी होना चाहिए और मोशन भी होना चाहिए। और जब ये दोनों चीजें होती हैं और व्हेनेवर दिस चार्ज पार्टिकल मूविंग एंटर्स इनटू अ मैग्नेटिक फील्ड, तो उस रीजन में कितनी मैग्नेटिक फील्ड होंगी, उस रीजन में टू मैग्नेटिक फील्ड होगा। और उस रीजन में अगर टू मैग्नेटिक फील्ड होगा तो डेफिनेटली वहां पे कुछ ना कुछ तो फोर्स होने ही वाला है। सो वी आर गोइंग टू स्टडी दैट। सो दस फोर्स एक्सपीरियंस बाय चार्ज पार्टिकल। सो वॉट इज द फोर्स एक्सपीरियंस बाय द चार्ज पार्टिकल एफ। सो दिस अमाउंट ऑफ फोर्स एक्सपीरियंस बाय द चार्ज पार्टिकल डिपेंड्स अपॉन द सेवरल फैक्टर्स। सो जब इस चीज को प्रैक्टिकली करके देखा गया कि चलिए एक चार्ज पार्टिकल को है ना मैग्नेटिक फील्ड में कुछ वेलोसिटी से एंटर करवाते हैं, तो जैसे ही हम लोगों ने उसे एंटर करवाया तो हमें कुछ फैक्टर्स पता चले कि वो अमाउंट ऑफ फोर्स, व्हाट वुड बी द स्ट्रेंथ ऑफ द फोर्स, कितना फोर्स एक्सपीरियंस होगा, दैट डिपेंड अपॉन सेवरल फैक्टर्स। द फैक्टर नंबर वन, इट डिपेंड अपॉन बी। व्हाट इज द बी? बी स्टैंड फॉर द मैग्नेटिक फील्ड जो हम ऑलरेडी पहले से प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो आपने पहले कितना स्ट्रेंथ का मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करवाया ये भी डिसाइड करता है कि आपके चार्ज पार्टिकल को कितना फोर्स एक्सपीरियंस होगा। इफ यू प्रोवाइड 1 टेस्ला तो उसे कुछ फोर्स एक्सपीरियंस होगा, बट अगर आप सामने वाला मैग्नेट स्ट्रॉन्गर रख दो, सीधी सी बात है, सामने वाला मैग्नेट अगर स्ट्रॉन्गर होगा तो फोर्स भी ज्यादा ही लगेगा। तो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ डिपेंड करती है कौन सी मैग्नेटिक फील्ड जो हम ऑलरेडी प्रोवाइड करवा रहे हैं। सेकेंडली, इट ऑल्सो डिपेंड अपॉन क्यू। वॉट इज द क्यू? क्यू स्टैंड फॉर द मैग्नीट्यूड ऑफ द चार्ज। ये चार्ज के मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करता है दैट विच चार्ज और हाउ मच चार्ज इज बीइंग फ्लोइंग, वेदर द 1 कूलम इज फ्लोइंग, वेदर द 2 कूलम इज फ्लोइंग और वेदर द 10 कूलम इज फ्लोइंग। बिकॉज ये तो आप जानते हैं, चार्ज जितना ज्यादा फ्लो करेगा करंट उतना ही ज्यादा होगा, ये तो आपने सीखा है, I इज इक्वल टू क्यू बाई टी। तो Q जितना ज्यादा होगा I उतना ज्यादा होगा। और बायट सेवर्ट्स लॉ में हम लोगों ने पढ़ा था कि करंट जितना ज्यादा होगा मैग्नेटिक फील्ड भी उतनी ज्यादा बनेगी। dB, अगर मैं उसको फॉर्मूले एक बार रिवाइज करवाऊं, dB इज इक्वल टू म्यू नॉट बाय 4 बाय I dl sin थीटा बाय r स्क्वायर। I मींस करंट, तो करंट जितना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड उतनी ज्यादा बनेगी। तो सीधी सी बात है, इसकी स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता है और इसकी भी स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता है। तो अगर मैं इनडायरेक्ट वे में बोलूं तो बात वही है कि दो मैग्नेट्स के बीच में फोर्स कितना होगा, दो मैग्नेटिक इफेक्ट में फोर्स कितना होगा डिपेंड करेगा दोनों की मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ पे। तो सीधी सी बात है, यहां पे दो ही तो मैग्नेटिक इफेक्ट है, एक इसका और एक ये वाला। तो ये तो सीधा डायरेक्ट था जो हमने दिया, ये हमने दिया, ये सीधा डायरेक्ट है। बट ये वाली मैग्नेटिक फील्ड हम लोगों ने डायरेक्ट नहीं दी, हम लोग ये कभी भी नहीं दे रहे। व्हाट दे रहे हैं? हम लोग चार्ज पार्टिकल को मूव कर रहे हैं। हाँ, वो अलग बात है कि इस चार्ज पार्टिकल के मूव करने की वजह से दिस मैग्नेटिक फील्ड इज इंड्यूसिंग, वो बन रही है। तो वही वाली बात आ गई ना, दोनों की मैग्नेटिक फील्ड पे स्ट्रेंथ है। बट ये तो डायरेक्ट था तो हमने लिख दिया, बट ये डायरेक्ट नहीं है। तो हमने देखा ये मैग्नेटिक फील्ड कहां से आया, ये मैग्नेटिक फील्ड आया करंट से। ये करंट कहां से आया, ये करंट आया मोशन से। और ये मोशन कहां से आया, ये मोशन आया चार्ज पार्टिकल से। तो सीधी सी बात है, चार्ज की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी करंट उतना ही ज्यादा होगा, करंट जितना ज्यादा होगा मैग्नेटिक फील्ड भी उतनी ही ज्यादा होगी। डन। सो मैग फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चार्ज एंड दिस फोर्स इज ऑलवेज बीन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ वेलोसिटी एंड साइन थीटा, जहां पे थीटा का मतलब क्या है। So it also depend upon the v sin theta. ये हमेशा उसके v sin theta पे depend करता है। And if you remember, in the 9th class हम लोगों ने थोड़ा बहुत vector के बारे में पढ़ा था, please 9th NTSC revise कराएंगे। और in those vector हम लोगों ने सीखा था that हम लोग किसी भी vector quantity को दो component में break कर सकते हैं। Like अगर ये हमारी velocity है और ये यहाँ पे थीटा एंगल बना रहा है, तो जिस तरफ थीटा होता है उस तरफ कौन सा कंपोनेंट, कॉस कंपोनेंट, और इस तरफ इसका साइन कंपोनेंट।
तो ये फोर्स डिपेंड करता है वेलोसिटी के कौन से कंपोनेंट पे, साइन कंपोनेंट पे, यानी साइन ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन पे। ओके okay? और डीबी के फॉर्मूले में भी साइन आता है, वो आप लोगों ने देखा, तो कहीं ना कहीं वो भी रिलेट है यहां से। सो फोर्स डिपेंड अपॉन मैग्नेटिक फील्ड, फोर्स डिपेंड अपॉन चार्ज, फोर्स डिपेंड अपॉन वी साइन थीटा, मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी एंड साइन ऑफ थीटा। जहां पे थीटा का मतलब क्या है, थीटा का मतलब है एंगल बिटवीन वेलोसिटी वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड जो हमने दिया है। अब वेलोसिटी वेक्टर क्या है, मींस वेलोसिटी की डायरेक्शन। तो हम चार्ज पार्टिकल में वेलोसिटी का डायरेक्शन वही लेते हैं, द डायरेक्शन ऑफ बी वेक्टर ऑफ चार्ज पार्टिकल इज टेकन इक्विवेलेंट टू द डायरेक्शन ऑफ करंट। क्योंकि देखो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, वो कहीं ना कहीं करंट की डायरेक्शन पे डिपेंड करता है। याद है कि नहीं है भाई, करंट ऊपर जा रहा है, ये पी पॉइंट है, बताइए पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड किस तरफ होगा। तो हम इसे रोटेट करके देखते हैं, हमने जो तरीका सीखा है, ओके इट इज गोइंग क्लॉकवाइज और इनवर्ड होगा सर। अब अगर इसका करंट का डायरेक्शन मैं उल्टा कर देता हूं तो बताइए पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड क्या इनवर्ड ही रहेगी? नो सर, इट विल बिकम आउटवर्ड, बाहर की तरफ आएगी। तो आप लोगों ने यहां से क्या देखा, व्हाट वी हैव लर्न फ्रॉम हियर, हम लोगों ने यहां से ये सीखा कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन, किसका डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन करंट की डायरेक्शन पे डिपेंड करता है। किसकी डायरेक्शन पे, करंट की डायरेक्शन। और ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है, बट एक चीज और भी आई कि करंट तो स्केलर क्वांटिटी है भाई, ये हम लोग इलेक्ट्रिसिटी में भी पढ़ते आए हैं कि करंट हैज अ मैग्नीट्यूड, करंट हैज अ डायरेक्शन, और करंट की डायरेक्शन देखो यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट भी है, तो करंट की डायरेक्शन पढ़ना बहुत जरूरी है। बट करंट आपका कैसा क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी, क्योंकि वो एल्जेब्रिक एडिशन को मानता है। जैसे यहां से 1 एम्पियर आ रहा है, यहां से 2 एम्पियर आ रहा है, तो बताइए नीचे कितना जाएगा, 1 प्लस 2 3 एम्पियर। एंगल से कोई लेना देना नहीं है, डायरेक्शन से कोई लेना देना नहीं है, मतलब कितने एंगल पे आ रहे हैं, बस आ रहे हैं तो 3 एल्जेब्रिक सम। सो इसका मतलब करंट स्केलर क्वांटिटी है, ये सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट की पॉइंट है। बट करंट की डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, इस वाली मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को डिसाइड करने के लिए बहुत रिस्पॉन्सिबल है, तो करंट की डायरेक्शन पढ़ना जरूरी है। बट करंट की डायरेक्शन हम सीधा साफ साफ चिल्ला के नहीं पढ़ सकते, ओके करंट की डायरेक्शन पढ़ते हैं, करंट की डायरेक्शन को स्टडी करते हैं, क्योंकि अगर हमने कुछ ऐसा किया तो हमें करंट को वेक्टर की कैटेगरी में डालना पड़ेगा, क्योंकि उसकी डायरेक्शन भी पढ़ी जा रही है और उसके ऊपर ये वेक्टर का साइन ये दिखाता है कि इसके पास मैग्नीट्यूड एज वेल एज डायरेक्शन है, तो हमें करंट को कुछ इस फॉर्म में दिखाना पड़ेगा। बट ये हम लोग नहीं कर सकते क्योंकि वो कभी भी वेक्टर के रूल्स को ओबे ही नहीं करता है, तो भाई इसे स्केलर रखना पड़ेगा, तो सीधा सीधा तो नहीं कर सकते, तो हम लोग इसे घुमा के लेते हैं थोड़ा सा। हम लोग क्या करते हैं कि भाई करंट को सीधा डायरेक्टली चिल्ला के नहीं बोल सकते, ओ ये तो वेक्टर क्वांटिटी है, ऐसा नहीं बोला जा सकता। क्यों? क्योंकि ये स्केलर के लॉ को मानता है, स्केलर के सारे रूल और रेगुलेशन स्केलर के मानता है, बट इसके पास डायरेक्शन है, ये थोड़ा सा वेक्टर और स्केलर को तोड़ देता है जो आज तक हमने पढ़ा है, दैट एनीथिंग व्हिच हैज मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन उसे वेक्टर ही बोला जाता है, बट हर बार नहीं, करंट के केस में नहीं होता है। अब पॉइंट ये है कि अगर करंट वेक्टर नहीं है और हम बोल भी नहीं सकते, हम उसे दिखा भी नहीं सकते, हम कुछ नहीं कर सकते, बट इसकी डायरेक्शन तो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि करंट की डायरेक्शन ही डिसाइड करती है कि किसी भी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड जो इंड्यूस हुई है, जो करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड है, वो किस डायरेक्शन में हुई, वो करंट की डायरेक्शन ही तो डिसाइड करती है भाई। तो पॉइंट इज दैट कि इंड्यूस मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दिखाने के लिए हमें करंट की डायरेक्शन पढ़ना जरूरी है, बट करंट को हम सीधा डायरेक्टली वेक्टर नहीं बोल सकते, नहीं दिखा सकते, तो हम लोगों ने वेलोसिटी की डायरेक्शन को पढ़ना शुरू कर दिया। हमने वेलोसिटी को एज अ वेक्टर, जो कि है ही, हमने इसे वेक्टर दिखाया, बट हमने इस वेलोसिटी वेक्टर को स्पेसिफाई किया कि भाई वेलोसिटी वेक्टर, देखो जब भी हम मोशन पढ़ते थे तो हम कहते थे एक बॉडी इज मूविंग टुवर्ड्स द राइट साइड, बॉडी राइट की तरफ जा रहा है, तो बताइए इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या है, सर राइट साइड में, हो गया सिंपल। तो वो तो एक बॉडी थी, बट आज यहाँ पे एक बॉडी है जिसके पास मास तो होगा, बट यहाँ पे बॉडी कुछ इलेक्ट्रिकल कैरेक्टर की है, यानी यहाँ पे बॉडी चार्ज है, और जब चार्ज बॉडी होगी तो करंट तो होगा अगर वो मूव करता है, तो हमने यहाँ पे उस वेलोसिटी वेक्टर को थोड़ा सा ट्विस्ट किया ताकि हम करंट को पढ़ सके। ओके तो वेलोसिटी वेक्टर
of charged particle is taken as equivalent to the direction of current. यानी हमने velocity vector की direction वहीं पे मान ली जहाँ पे current की direction है. तो देखो अब हम current की direction पढ़ेंगे, but किसके through होते हुए? Velocity vector के through होते हुए. कहते ना सीधा तो सामने नहीं आ सकते, अगर आप किसी काम को करना चाहते हो तो आप सामने आके तो नहीं कर सकते क्योंकि आपकी मजबूरी है, बट आप किसी के थ्रू यानी किसी को हायर करके, कहते ना हायर करके ये काम करवा लिया हम लोगों ने, तो हम लोगों ने वही किया. हमें करंट की डायरेक्शन पढ़नी थी क्योंकि यही सबसे जरूरी है और यही डिसाइड करने वाला है कि मैग्नेटिक फील्ड, जो ये वाली मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस हुई ये किस डायरेक्शन में होगी, बट हम सीधा नहीं बोल सकते भाई तुम वेक्टर हो. तो ये क्या करेगा, ये किसी और को हायर करेगा कि अच्छा भाई तुम आ जाओ मेरी जगह पे और तुम सीधा बोलो और तुम सीधा डायरेक्शन दिखाओ क्योंकि तुम वेक्टर हो और तुम दिखा सकते हो. बट कंडीशन है तुम्हारी डायरेक्शन वही होगी जहां मेरी डायरेक्शन होगी. अगर मैं करंट हूं तो मैं वेलोसिटी को यही बोल रहा हूं कि मैं तो सीधा सामने नहीं आ सकता सबके क्योंकि मैं एक स्केलर क्वांटिटी हूं, बट मेरा डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है क्योंकि मेरी डायरेक्शन ही मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दिखाई करती है, वो हम लोगों ने देखा. तो मैं सीधा तो नहीं आ सकता, तो मैंने क्या किया, मैंने वेलोसिटी को हायर किया, मतलब उस चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी को. अब सिंस वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है तो वो बंदा सबके सामने जा सकता है, अपने आप को वेक्टर बोल सकता है, बट उसे कंडीशन दी कि तुम बाहर जाओ, तुम अपने आप को वेक्टर बोलो, तुम वेक्टर क्वांटिटी हो, बट एक कंडीशन है क्योंकि सिंस तुम्हें मैंने हायर किया है तो बेसिकली तुम्हें मेरे ऑर्डर मानने पड़ेंगे, तो तुम्हारी वेलोसिटी का डायरेक्शन वही होगा जहां पे मेरा डायरेक्शन है. तो जिस तरफ करंट का डायरेक्शन होगा वहीं पे हम लोग चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन लेंगे. ओके, आई होप इस बात को आप समझ पाए. तो जैसे अगर मैं आपको समझाना चाहूं कि अगर ये मैग्नेटिक, ये चार्ज पार्टिकल कैसा चार्ज पार्टिकल है, प्लस क्यू, और ये चार्ज पार्टिकल प्लस क्यू वी वेलोसिटी से राइट साइड में जा रहा है, कौन सा, प्लस क्यू, तो आप बताइए इसकी वेलोसिटी वेक्टर का डायरेक्शन क्या है, वेयर इज द वेलोसिटी वेक्टर ऑफ द क्यू चार्ज पार्टिकल. तो चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी वेक्टर वही होगी जहां पे चार्ज पार्टिकल का करंट होगा. तो बताइए पॉजिटिव का करंट कहां होगा, और ये चीज तो हमने सीखी है कि अगर आपका पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, क्या पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल ए से बी जा रहा है तो करंट भी ए से बी ही होगा, बिकॉज ऑफ द पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल करंट सेम डायरेक्शन में होता है. बट अगर ये चार्ज पार्टिकल नेगेटिव होता जैसे कि इलेक्ट्रॉन, तो अगर इलेक्ट्रॉन ए से बी जा रहा है तो बताइए करंट की डायरेक्शन बी से ए होगी, और अगर करंट की डायरेक्शन बी से ए है तो इस केस में इस नेगेटिव चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन बी से ए लेंगे, ना कि ए से बी. ये नहीं देखना कि वो वहां जा रहा है, हमें वेलोसिटी वेक्टर या वेलोसिटी की डायरेक्शन वहीं पे लेनी है जहां पे उसका करंट होगा. अब अगर चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव है तो करंट सेम डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, बट अगर चार्ज पार्टिकल नेगेटिव है तो करंट की डायरेक्शन हमेशा नेगेटिव के फ्लो के अपोजिट होती है, ये इलेक्ट्रिसिटी ने सीखा है, तो उसकी वेलोसिटी वेक्टर की भी डायरेक्शन अपोजिट ही लेनी पड़ेगी. तो ये पॉइंट आपके लिए, कहते ना रामबाण और ब्रह्मास्त्र है यहां का, सबसे इंपॉर्टेंट इसको ही यूज करना है आगे. सो फोर्स एक्टिंग ऑन अ चार्ज पार्टिकल और फोर्स एक्सपीरियंस बाय द चार्ज पार्टिकल तीन चीजों पे डिपेंड करता है. तो दस तीनों को अगर एक साथ ले तो फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू बी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्यू वी एंड साइन थीटा, और जब प्रोपोर्शनैलिटी हटता है तो क्या आता है, इट वुड बी अ कांस्टेंट के. और जब हम लोगों ने इसे प्रैक्टिकली करके देखा, सो प्रैक्टिकली इट हैज बीन फाउंड कांस्टेंट की वैल्यू कितनी होगी, वन. दैट इज कांस्टेंट की वैल्यू कितनी आती है, वन. तो फोर्स का फॉर्मूला क्या मिला, बी क्यू वी साइन थीटा, एंड दिस इज योर फर्स्ट फॉर्मूला फॉर दिस लेक्चर. और आप बोल सकते हो अब हम मैग्नेटिक फील्ड के पार्ट टू में एंटर मार चुके हैं भाई. अब तक क्या था, अब तक हम मैग्नेटिक फील्ड निकालना सीखते थे कि भाई इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितनी है. अब हमें पता चल गया कि भाई करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड होगी, बट अब हम ये पता लगाएंगे कि अगर उस करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड है और अगर किसी दूसरे मैग्नेटिक फील्ड में उसे रखे तो क्या होने वाला. तो आज हमने शुरुआत की उस चार्ज पार्टिकल से, चार्ज को मूव करके की. ओके, सो टॉपिक इज फोर्स एक्टिंग ऑन अ मूविंग चार्ज पार्टिकल इन अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड. तो कहानी क्या समझ में आई,
that whenever a charged particle enters a uniform magnetic field with certain velocity, then it experiences the force. ये सिंपल सी कहानी है कि जब भी एक चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करेगा वो हमेशा क्या एक्सपीरियंस करेगा, फोर्स, और वो भी कितना, द फोर्स वुड बी बी क्यू वी साइन थीटा। और अभी हम लोगों ने बेटा केवल एक चीज किया है, व्हाट वी हैव डन, हम लोगों ने अभी उसका मैग्नीट्यूड निकाला है। क्या निकाला है? मैग्नीट्यूड। अभी इस फोर्स की डायरेक्शन, ये तो आप जानते हो ना, फोर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी, फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होती है, यानी वो वेक्टर है, तो फोर्स भी वेक्टर होगा यार, तो इट इज बी क्यू वी साइन थीटा, जहां पे बी का मतलब मैग्नेटिक फील्ड, क्यू चार्ज पार्टिकल, वी वेलोसिटी, एंड थीटा एंगल बिटवीन वेलोसिटी वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड। बट वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन वहीं पे होगी जहां पे करंट है। तो आप बोल सकते हो इनडायरेक्ट वे में, अगर मैं आपको बोलूं ना इनडायरेक्ट वे में आप क्या लिख सकते हो इनडायरेक्टली, तो इनडायरेक्टली आप बोल सकते हो थीटा इज द एंगल बिटवीन करंट मींस आई एंड मैग्नेटिक फील्ड जो हमने प्रोवाइड कर रहा, जो करंट की वजह से बनी वो नहीं, जो हम रीजन में दे रहे हैं वो। बट हम इसे इनडायरेक्ट बोल सकते हैं, सीधा लिख नहीं सकते बुक्स के अंदर या नोटबुक के अंदर। व्हाई? प्रॉब्लम की करंट एक वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, और एंगल हमेशा या डायरेक्शन हमेशा दो वेक्टर क्वांटिटीज के बीच में देखा जाता है कि अच्छा कितना डिग्री जा रहा है, ये इतना डिग्री जा रहा है, वो हमेशा दो वेक्टर्स में देखा जाता है क्योंकि दोनों वेक्टर के बाद डायरेक्शन होती है। तो देखो यहां पे करंट के बाद बार बार यही बोल रहा हूं, करंट के बाद डायरेक्शन है, बट डायरेक्शन होने के बावजूद भी वो वेक्टर नहीं है क्योंकि वो वेक्टर के रूल को ओबे नहीं करता, वो हमेशा स्केलर के रूल को ओबे करता है। जैसे एलजेब्रिक सम, तो नेट निकालना है, जैसे स्केलर क्वांटिटी को जोड़ देते हैं तो हम ऐड कर देते हैं, सिंपल सा। तो वही चीज यहाँ पे लागू है, तो हम डायरेक्टली ये जो लाइन है इसे कभी भी नोटबुक में नहीं लिख सकते, या सॉरी नोटबुक मीन्स आंसर शीट में नहीं लिख सकते। अभी तो मैं आपको कहूंगा आप अपने मार्जिन में इनडायरेक्ट वर्ड लिख के ऊपर लिख लो क्योंकि हमने स्टडी करना है। तो ये वो चीज है जो हम अपने दिमाग में रखेंगे, हमें मालूम होगा, बट हम कभी नहीं लिख सकते क्योंकि ये ऑफिशियली करेक्ट नहीं है। सीधी सी बात है ना, कुछ काम अनऑफिशियल जाके हो जाते हैं, बट करना पड़ेगा यार। तो हमने वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन वही ली जहां पे करंट की डायरेक्शन, तो अगर वेलोसिटी की डायरेक्शन और करंट की डायरेक्शन सेम है और थीटा वेलोसिटी और मैग्नेटिक फील्ड का एंगल है, तो थीटा करंट और मैग्नेटिक फील्ड का बोला जा सकता है, बट कभी भी इस चीज को इंडिकेट नहीं करेंगे। हम पढ़ेंगे, स्टडी करेंगे, बट हमेशा यही लिखेंगे थीटा इज द एंगल बिटवीन वेलोसिटी वेक्टर एंड मैग्नेटिक। डन। सो दिस इज द मैग्नीट्यूड ऑफ द फोर्स एक्सपीरियंस बाय द चार्ज पार्टिकल। डन है? ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द डायरेक्शन। तो ये प्लीज नोट डाउन कर लेंगे। अब चलिए इसकी डायरेक्शन निकालने के लिए, तो पता लगाते हैं कि इस चार्ज पार्टिकल को डायरेक्शन के लिए क्या, कैसे पता लगाएं कि फोर्स कहां लग रहा है। So this was the magnitude. हमने केवल उसकी value निकाली. Now we will talk about, तो topic continue है बेटा. Now we will talk about what? Direction. अब हम इसके direction के बारे में बात करेंगे. किसके बारे में? Direction के बारे में. So for this we use a word, we use a rule, Fleming's left hand rule. Okay? So, Fleming left hand rule किसकी डायरेक्शन देता है? फोर्स की डायरेक्शन। ओके, मैक्सवेल राइट हैंड थंब रूल किसकी डायरेक्शन देता है? अगर मैं आपसे रिवाइज करूं फॉर अ मोमेंट, सो मैक्सवेल राइट हैंड थंब रूल गिव्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, बट Fleming's left hand rule गिव्स द डायरेक्शन ऑफ फोर्स। तो रूल क्या बोलता है वो ध्यान, पहले मैं स्टेटमेंट लिख देता हूं। रूल स्टेट्स दैट If we stretch our thumb, comma first finger and middle finger mutually perpendicular to each other,
each other such that first finger represent direction of magnetic field. First finger किसकी direction represent कर रहा है? Magnetic field की. And comma middle finger represent direction of velocity means v vector. But velocity vector की direction वही होती है जहां पे किसकी direction होगी? Current. तो आप current भी लिख सकते हो यहाँ पे, कोई problem नहीं है. मैंने बोला था ऑफिशियली हम थीटा में नहीं लिखेंगे, बट जब आप एनसीईआरटी बुक को देखते हो, अब मैं यहाँ पे एनसीईआरटी को थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा कि जब आप लोग कभी एनसीईआरटी को रीड करेंगे और आफ्टर दिस आप जाइए और आप लोग फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल को सर्च डाउन कीजिए, एनसीईआरटी एनी अदर रेफरेंस बुक कहीं पे भी जाओ, आप वहां पे सर्च करेंगे तो आपको स्टेटमेंट मिलेगा, रूल स्टेट दैट इफ वी स्ट्रेच. रूल क्या कहते हैं? अगर हम स्ट्रेच करें, दिस इज माय राइट हैंड, दिस इज माय लेफ्ट हैंड, इफ वी स्ट्रेच आवर थंब फर्स्ट फिंगर एंड मिडल फिंगर, ये हमारा थंब हो गया, ये हमारी फर्स्ट फिंगर, ये हमारा मिडल फिंगर, हम इन तीनों को कुछ इस तरीके से स्ट्रेच करेंगे, तीनों आपस में 90 डिग्री पे हैं, गेट इट, इस तरीके से इसे प्रैक्टिस कीजिए बार बार. देन फर्स्ट फिंगर रिप्रेजेंट्स द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, तो ये क्या दिखाएगा? मैग्नेटिक फील्ड दिखाएगा. तो इफ आई राइट, ओके, तो चलो समझाने के लिए लिख देता हूं, हेयर आई एम राइटिंग बी, ओके, चलो हैंड वॉश हो जाएगा, सो दिस रिप्रेजेंट्स बी, ओके. मिडिल फिंगर रिप्रेजेंट्स द डायरेक्शन ऑफ करंट आई, दिस इज द करंट, ओके, सो बी आई, सो दिस रिप्रेजेंट द मैग्नेटिक फील्ड, दिस रिप्रेजेंट द करंट. देन thumb will indicate direction of force. Thumb किसकी indication करेगा? Force का direction indicate करेगा. F. So this is your force. तो ये आपका force हो गया भाई. Okay? So पहली बार आपको statement बोलने का तरीका बता देता हूं. तो हमेशा फर्स्ट ऑफ ऑल एज वी मेंशन दैट वी हैव टू स्ट्रेच, तो फर्स्टली आपको ये बताना पड़ेगा कि आपको किस पोजीशन में अपनी फिंगर्स को रखना है. तो ऑल द फिंगर्स शुड बी म्यूचुअली मतलब आपस में परपेंडिकुलर होनी चाहिए, दिस इज द पॉइंट. सेकंड, अब आपको ये बताना है कि कौन सा फिंगर क्या रिप्रेजेंट करेगा, बट थंब को हमेशा लास्ट में बोलना है. व्हाई? इस बात पे ध्यान रखना, शायद आपके टीचर ने बताया, मतलब अभी तो हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं, बट there are some students जो other than our school connected हैं, तो आपके teachers ने इस चीज को बताया होगा that it represents the force, but it is always called in the last. Why? Because force तभी experience होगा जब magnetic field होगी. पहली बात तो आपको external magnetic field देना पड़ेगा, दूसरा आपको current effect बनाना पड़ेगा, उसके लिए आपको चार्ज पार्टिकल मूव करना पड़े या फिर आप बैटरी लगाओ, वो आपकी मर्जी है, बट आपको करंट बनाना पड़ेगा. यानी जब मैग्नेटिक फील्ड होगी, करंट होगा, तब क्या बनेगा? फोर्स बनेगा. तो इन दोनों की वजह से फोर्स बनता है, इसलिए जो चीज बनती है उसे हमेशा लास्ट में बोलना है. तो ये वो सब्जी बनाने के समान है जो पहले यूज करने है, फिर यह सब्जी बनेगी, पहले इसे नहीं बोल देना है. ओके, सो फर्स्ट फिंगर रिप्रेजेंट, ओके, इन दोनों में से आप किसे भी पहले बोल लो, फर्स्ट फिंगर रिप्रेजेंट्स मैग्नेटिक फील्ड, मिडिल फिंगर रिप्रेजेंट्स द वेलोसिटी वेक्टर. ये चीज मुझे करेक्ट करानी है, दैट एनसीईआरटी में सीधा लिखा हुआ है दैट मिडिल फिंगर रिप्रेजेंट द डायरेक्शन ऑफ करंट, दैट्स गुड. अब हम एनटीएससी को देख रहे हैं, हम लोगों ने ये टॉपिक पहले कंसिडर कर लिया. अब इस टॉपिक के बारे में बिकॉज ऑफ द लिमिटेशंस एनसीईआरटी में डिस्कशन नहीं है, बट हम लोगों ने अब समझ लिया है कि फोर्स कैसे लगता है, कितना मैग्नीट्यूड लगता है, जिस जिस चीज पे वो डिपेंड करता है वो क्या है, और हम लोगों ने थीटा डिफाइन कर लिया, वेयर थीटा इज द एंगल बिटवीन वी वेक्टर यानी वेलोसिटी वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड. क्यों वेलोसिटी वेक्टर? और वो करंट की डायरेक्शन में सारा मुद्दा डिस्कस हो चुका है. तो इनडायरेक्ट वे में ये वेलोसिटी वेक्टर है चार्ज पार्टिकल की, बट मैंने कहा ना करंट ने वेलोसिटी को हायर किया था और उसे कहा कि तुम्हारी डायरेक्शन वही होगी जो मेरी डायरेक्शन है. तो
बुक अभी के लिए इसे करंट बोल देती है, बट जब आप इसे 12th क्लास में डील करेंगे और डिटेल में और इन फ्यूचर आपको ये बहुत इलैबोरेशन में यही चीज मिलने को मिलेगी। तो इस चीज को मैंने आपकी 10th लेवल पे ही डन आउट कर दिया, थोड़ा टाइम लगा है हम लोगों ने समझने में, बट हम लोगों ने यहाँ पे फिनिश कर दिया, डन। तो दैट इज योर फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, जो हमें किसकी डायरेक्शन देगा, फोर्स की डायरेक्शन, गॉट इट। ओके, अब इसे याद करने का तरीका, पहली बात तो म्यूचुअली कर लिया, तो आप इसके सिंबल देख सकते हो, ये क्या है F, ये क्या है B और ये क्या है I, तो क्या रूल बन गया F B I, सुना है इस नाम को F B I, ओके। जैसे हमारे यहाँ CID है, ओके, ऐसे US में F B I होता है, Federal Bureau Investigation, सो ऐसे याद कर सकते F B I, फोर्स मैग्नेटिक फील्ड करंट, याद करने का तरीका है। वैसे तो स्टेटमेंट में इसे लास्ट में बोलेंगे, बट ऐसे याद रहेगा कि विच फिंगर और विच डायरेक्शन किसको बताता है, ओके? और अगर आप इसे दूसरे तरीके से रिप्रेजेंट करना चाहें तो इट मे ऑल्सो बी लर्न एज फादर मदर चाइल्ड, तो इसे आप ऐसे भी याद सकते हो, फादर का एफ फोर्स, मदर का एम मैग्नेटिक फील्ड और चाइल्ड का सी करंट। So, आप इसे कैसे भी याद रखिए, फादर मदर चाइल्ड और एफ बी आई, आप किसी भी तरीके से जिससे आपको समझ में आए, ओके, आई होप यू आर क्लियर। चलिए इस रूल को अप्लाई करना सीखते हैं और इस रूल पे काम करना सीखते हैं। सो इसकी डायरेक्शन और इसके कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं सबसे पहले, तो जैसे मैं आपको जो एग्जाम्पल मैंने आपको अभी अभी दिया था स्टार्टिंग में, जो हमने हो गया, so velocity and let's suppose plus q charge particle enter कर रहा है b magnetic field में plus q, तो हो जाए शुरू। तो आप बताइए when the plus q अगर यहाँ पे जा रहा है, plus q is moving towards the right side, तो plus की वजह से current किस तरफ होगा, right की तरफ ही होगा, और अगर current right की तरफ है तो velocity vector right की तरफ ही लेंगे। तो apply करें, तो पहले b और i को करना है, तब force देखना है, तो magnetic field का है inward, so magnetic field is inward, current कहाँ है, right या left, so current is on right hand side, क्योंकि plus charge particle उधर ही जा रहा है, अगर ये negative charge particle होता तो current पीछे की तरफ चला जाए। तो अपनी finger को थोड़ा सा practice करो, हाथ नहीं टूटने वाला यार किसी का, तो थोड़ा सा twist करने की habit बनाइए। so magnetic field inward, current is on the right side, तो बताइए force कहाँ लग रहा है, क्या बोला था इस direction को, upward, तो फोर्स कहां लगेगा, अपवर्ड, तो जैसे ही चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करेगा उसे फोर्स कहां लगने वाला है, ऊपर की तरफ, तो वो कहां मूव करना शुरू कर देगा, ऊपर की तरफ, डन। ओके, चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं इसी मैग्नेटिक फील्ड में, चलिए एक चार्ज पार्टिकल एंटर करवाते हैं नेगेटिव क्यू, तो नेगेटिव क्यू इधर जा रहा है, तो बताइए इसका करंट कहां होगा, पीछे की तरफ, तो अगर करंट पीछे है तो वेलोसिटी वेक्टर भी पीछे है, मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड अंदर की तरफ है, बट इस बार करंट पीछे की तरफ है इधर, और अगर करंट पीछे की तरफ है तो फोर्स की डायरेक्शन कहां हुई, नीचे, तो जैसे ही वो मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करेगा वो नीचे की तरफ मूव करना शुरू करेगा, डन। चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं, इन दिस मैग्नेटिक फील्ड न्यूट्रॉन इज एंटरिंग, इस मैग्नेटिक फील्ड में न्यूट्रॉन एंटर कर रहा है, न्यूट्रॉन घुस रहा है अंदर, तो बताइए न्यूट्रॉन क्या है, न्यूट्रल है, तो करंट कितना, जीरो, और अगर करंट ही नहीं होने वाला, ये है ही नहीं, तो आपको कोई फोर्स एक्सपीरियंस नहीं होगा, तो इसका मतलब जैसा आया था वैसे का वैसा चला गया, वैसे का वैसा क्यों, इफ यू रिवाइज न्यूटन फर्स्ट लॉ स्टेट दैट अ बॉडी विल रिमेन इन द स्टेट ऑफ रेस्ट और इन द मोशन अनलेस अंटिल एन एक्सटर्नल फोर्स इज अप्लाइड, यानी बॉडी जिस स्टेट में है वो वैसे स्टेट में रहेगा जब तक फोर्स नहीं लगेगा। तो यहां पे तो फोर्स लगे, हमने डायरेक्शन देखी तो कोई ऊपर गया कोई नीचे गया, बट इसमें तो कोई फोर्स नहीं लग रहा है, तो ये जैसा था वैसा का वैसा बेचारा बिंदास चलता रहेगा सीधा का सीधा। सो दिस इज एन एग्जांपल जो मैंने आपके सामने रखा है और जो आई होपफुली आप लोग करेंगे, ओके। अब प्रैक्टिस के लिए प्लीज मैं आपके सामने रख देता हूं मैग्नेटिक फील्ड कहां है आप समझेंगे, और इन दिस मैग्नेटिक फील्ड मैं कुछ चीजें एंट्री करवाने वाला हूं, इलेक्ट्रॉन यहां से एंटर करवा रहा हूं नीचे से, आप देखेंगे डायरेक्शन, प्रोटॉन, ओके, एक और इलेक्ट्रॉन यहां से आ रहा है,
ओके तो इसे चार्ज पार्टिकल नंबर वन दे देता हूं ताकि आप मुझे आंसर आराम से बता सके, 2, 3। ओके तो आप इस तरीके से प्लीज एक बार इसको प्रैक्टिस करके देखेंगे कि हाउ इट इज गोइंग और वो किस डायरेक्शन में जाने वाला है। या सो दिस इज होल अबाउट द फोर्स एक्टिंग ऑन अ चार्ज पार्टिकल, कि चार्ज पार्टिकल पे फोर्स एक्सपीरियंस हो रहा है, विच इज BQB sin theta फॉर्मूला, और डायरेक्शन भी निकालना सीख लिया। तो अब चलो इसी के हाथ लगे हाथ उस टॉपिक को डिस्कस करते हैं जो मैंने स्टार्ट में मेंशन किया, फोर्स एक्टिंग ऑन करंट कैरिंग कंडक्टर। करंट कैरिंग कंडक्टर इन इन वेयर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। तो अब ये टॉपिक आपको विद इन 10 मिनट्स आराम से समझ में आ जाएगा। सो व्हाट वाज द लास्ट टॉपिक दैट वी वर प्लेसिंग, हम लोग एक चार्ज पार्टिकल को मूव कर रहे थे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड के अंदर, ओके, चार्ज पार्टिकल को, तो उसे फोर्स लग रहा था। इस बार वही यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, सेम यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, बट उस सेम यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में हमने करंट कैरिंग कंडक्टर रख दिया, एक वायर रख दिया, वायर ए बी, और उसमें से करंट फ्लो कर रहा है। तो बेसिकली वही चीज हो गई। तो वायर का नाम चलो ए बी हटा देते हैं, वायर नेम इज पी क्यू, बी स्टैंड्स फॉर द मैग्नेटिक फील्ड, तो ये मैग्नेटिक फील्ड रीजन है, और इस रीजन में इस बार आपने चार्ज को नहीं रखा, आपने कंडक्टर को रखा जिसमें से करंट फ्लो कर रहा है। तो डिफरेंस क्या है पुरानी बात में और इस बात में, मीन्स लास्ट टॉपिक और इस टॉपिक में डिफरेंस क्या है? आई थिंक बस केवल अपीयरेंस का डिफरेंस है, लॉजिक वाइज कुछ नहीं है, बिकॉज वहां चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा था, वहां पे कोई कंडक्टर नहीं था, बस ऑब्वियसली एटमॉस्फेयर में और मीडियम से वो चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा था, तो चार्ज पार्टिकल वाज मूविंग था, तो इसलिए करंट था, करंट था तो उसने अपनी मैग्नेटिक फील्ड बनाई, और एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड और थी, तो मैग्नेटिक फील्ड एक ही रीजन में हुई तो फोर्स एक्सपीरियंस हुआ। यहाँ पे क्या है, एक कंडक्टर है जिसमें से करंट है। अब सीधी सी बात है, कंडक्टर में करंट है, और करंट कब होता है? जब चार्ज पार्टिकल मूव करता है। तो आप अगर घुमा के देखें थोड़ा सा ट्विस्टेड, तो ये कहीं ना कहीं उसी केस के जैसा ही हो गया ना, बस इस बार फर्क ये है कि यहां पे जो चार्ज पार्टिकल वो मूव कर रहा है वो वायर के थ्रू मूव कर रहा है, उसे गाइडेड रास्ता मिल रहा है, वहां पे वो एटमॉस्फेयर में मूव कर रहा था, कोई वायर नहीं था, बस यहां पे एक वायर है, कंडक्टिंग वायर है, एंड इट इज फ्लोइंग थ्रू दैट कंडक्टिंग वायर। तो डेफिनेटली करंट है, तो इसके पास खुद की मैग्नेटिक फील्ड होगी, और एक मैग्नेटिक फील्ड इसकी है, फिर वही पॉइंट, अगर दो मैग्नेटिक फील्ड एक ही जगह पे है तो क्या एक्सपीरियंस होने वाला है? फोर्स, एंड अगेन फोर्स पता लगाते हैं, सो दैट्स फोर्स एक्टिंग ऑन कंडक्टर। तो एक सीधा सा कॉन्सेप्ट आपके साथ डिस्कस करूंगा, सिंस यहां से शुरुआत करता हूं, सिंस फोर्स एक्टिंग ऑन चार्ज, तो अभी अभी आपने ये देख लिया और ये समझ रहा कि ये कहीं ना कहीं चार्ज के साथ रिलेटेड है, क्योंकि इसमें भी तो चार्ज ही फ्लो कर रहा है। तो फोर्स एक्टिंग ऑन चार्ज फॉर्मूला BQB sin थीटा, डन, वेयर बी स्टैंड्स फॉर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, क्यू स्टैंड्स फॉर द चार्ज, एंड वी स्टैंड्स फॉर द वेलोसिटी, और थीटा का मतलब आप जानते हो एंगल बिटवीन वेलोसिटी वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, और इनडायरेक्ट में क्या बोल सकते हैं, एंगल बिटवीन करंट एंड मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर। ओके तो अब एक बार सीधी सी बात करते हैं, वेलोसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, लेंथ बाय टाइम, वेयर एल रिप्रेजेंट, वेयर एल स्टैंड्स फॉर लेंथ ऑफ कंडक्टर, एल क्या होगा, लेंथ ऑफ कंडक्टर, मान लीजिए इस कंडक्टर की लेंथ एल है, और अगर कंडक्टर का लेंथ एल है तो चार्ज पार्टिकल एल ही तो डिस्टेंस कवर करेगा जितना कंडक्टर का लेंथ होगा। मैंने कहा ना इस बार चार्ज पार्टिकल एक गाइडेड पाथ में है, एक रास्ता है वो कंडक्टर वाला, और अगर चार्ज पार्टिकल कंडक्टर में मूव कर रहा है तो डेफिनेटली वो उतना ही डिस्टेंस कवर करेगा, और अगर वो एल डिस्टेंस कवर करता है तो वेलोसिटी क्या है, डिस्टेंस बाय टाइम, और यहां पे डिस्टेंस कितना है, जितना कंडक्टर का लेंथ है। तो चलिए इसे रिप्लेस कर देते हैं, तो एफ क्या बनेगा, बी क्यू लेंथ बाय टाइम इनटू साइन थीटा, डन, व्हाट इज दैट क्यू, व्हाट इज दैट टाइम, तो कोई बताएगा क्यू बाय टी क्या होता है, व्हाट इज चार्ज बाय पर यूनिट टाइम, इट इज द करंट, एंड इफ इट इज करंट सो एफ का फॉर्मूला क्या बन गया, क्यू बाय टी को क्या लिख सकते हैं, आई एल साइन थीटा,
So this is the force acting on conductor. Force acting on conductor. जो कि उसी फॉर्मूले से बना है जो अब तक हम लोगों ने सीखा. So what is the force acting on conductor? Force का फॉर्मूला क्या आया? BIL sin theta. और आप लोग इसे ऐसे भी याद कर सकते हो, बिल sin theta. बिल. Okay, वो इलेक्ट्रिसिटी वाला बिल नहीं, उसमें डबल एल आता है, BIL बिल, वो वाला बिल है. तो ये बिल sin theta ऐसे याद हो जाएगा. Okay? So what is force acting on a conductor? Bill sin theta. But what was the force acting on a charged particle? BQV sin theta. तो formula वही है. B stands for magnetic field. I means current आ गया. L means length of conductor. और theta फिर वही angle between what? Angle between velocity vector and magnetic field vector. But यहाँ पे कोई velocity vector है नहीं. तो अब यहां पे हम लोगों ने वेलोसिटी वेक्टर, जो वेलोसिटी आई थी, वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम होता है. वेलोसिटी इज इक्वल टू क्या होता है बेटा? डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम. और यहां पे डिस्प्लेसमेंट उतना ही है जितना लेंथ ऑफ कंडक्टर है. अब ये एक और नई चीज है जो आप लोग आज सीख रहे हैं. व्हाट इज दैट न्यू थिंग? हम लोगों ने लेंथ को वेक्टर ले लिया यार, लेंथ. अब आज तक आप लोगों ने लेंथ को हमेशा स्केलर माना है. डेफिनेटली लेंथ क्या है? किसी भी चीज का लेंथ स्केलर क्वांटिटी है. बट यहां पे ये वेक्टर हो गया. क्यों? क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर डिस्प्लेसमेंट वेक्टर बाय टाइम हो गया. और डिस्प्लेसमेंट आप जानते हैं वेक्टर क्वांटिटी है. बट यहां पे डिस्प्लेसमेंट का काम कौन कर रहा है? लेंथ. तो सीधी सी बात है, जब यहां पे थे, जब हम चार्ज पार्टिकल देख रहे थे, तो थीटा एंगल बिटवीन वेलोसिटी वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर था. तो मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर तो वही है, बट यहां पे वेलोसिटी वेक्टर की जगह पे लेंथ वेक्टर आ गया. हम करंट को फिर वही वेक्टर नहीं बोल सकते. सो थीटा स्टैंड्स फॉर यहां पे क्या? एंगल बिटवीन लेंथ वेक्टर एंड मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर. बट अभी भी वही कंडीशन है, लेंथ वेक्टर की डायरेक्शन वही है जहां पे वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन है. और वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन क्या है? जहां पे करंट की डायरेक्शन है. तो सीधी सी बात है, ये हायर से हायर वाला केस हो गया, हायरिंग वाला. करंट ने किसको हायर किया था काम करने के लिए? भाई डायरेक्शन की ने. तो करंट ने वेलोसिटी को हायर किया कि भाई ठीक है, मैं तुम्हें डायरेक्शन दे रहा हूं, तो तुम मेरा काम करो डायरेक्शन वाला, क्योंकि मैं तो जा नहीं सकता ना सबके सामने. ओके, तो अब उसने यही वाला काम किया, उसने वेलोसिटी को हायर किया. अब वेलोसिटी ने क्या किया? चलो ठीक है, मैं अब नहीं जा रहा हूं, तो उसने लेंथ को आगे जाके हायर कर लिया. तो ये कहानी समझ रहे हो ना? करंट, वेलोसिटी, और वेलोसिटी से अब लेंथ. तो सीधी सी बात है, करंट ने कहा कि जिस डायरेक्शन, जो डायरेक्शन मेरी है, वही डायरेक्शन वेलोसिटी तुम्हारी होगी. और वेलोसिटी ने किसे हायर कर लिया? लेंथ को, क्योंकि वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम. तो वो लेंथ है जो डिस्प्लेसमेंट का काम कर रही है. तो वेलोसिटी ने कहा कि भाई लेंथ तुम्हारी डायरेक्शन वही होगी जहां पे मेरी डायरेक्शन. तो कहानी क्या बनती आ रही है? करंट वेलोसिटी को बोल रहा है कि तुम मेरी डायरेक्शन में चलोगे, वेलोसिटी लेंथ को बोल रही है कि तुम मेरी डायरेक्शन में चलोगे, क्योंकि हम करंट को सीधा सबके सामने नहीं रख सकते. तो इनडायरेक्ट वे में यहां पे भी क्या सीखने को मिला? ये तो डायरेक्ट लॉजिकल पॉइंट है, बट इनडायरेक्टली यहां पे क्या सीखने को मिला? इनडायरेक्टली यहां पे भी वही सीखने को मिला दैट थीटा मींस एंगल बिटवीन करंट एंड मैग्नेटिक. बट ये इनडायरेक्ट बात है भाई. और अगर ये भी वही चीज है तो इसकी डायरेक्शन के लिए रूल. सो टू फाइंड आउट द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, तो ये तो हमारे पास फोर्स का क्या निकला? मैग्नीट्यूड मींस वैल्यू, फॉर्मूला. सो व्हाट वुड बी द डायरेक्शन? अगेन फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल, वही रूल वापस से यूज होगा, FBI वाला. वही करंट आ गया भाई, तो सीधी सी बात है. सो पॉइंट इज दैट, एंड आई होप यू आर क्लियर विद दैट. सो यहां पे थीटा का मतलब क्या है? एंगल बिटवीन लेंथ वेक्टर, उस वायर की लेंथ वेक्टर. अब वो लेंथ वेक्टर की डायरेक्शन कहां होगी? जहां पे वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन होगी. और वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन कहां होगी? जहां पे करंट की डायरेक्शन होगी. एंड बाय दिस मैनर, अगर हम उसे सीधा लिखना चाहें, बुक भी आपको एनसीईआरटी यही लिख के दिखाएगी हर जगह. आप हर जगह यही देखने को मिलेगा आपको कि व्हाट इज थीटा? एंगल बिटवीन वेलोसिटी एंड मैग्नेटिक, सॉरी एंगल बिटवीन करंट एंड मैग्नेटिक फील्ड. या फिर जब हम रूल को लेके आए तो हम कहेंगे कि ये करंट की डायरेक्शन को दिखा रहा है.
तो करंट की डायरेक्शन को दिखा रहा है, बट हम वेक्टर में तो नहीं ले सकते ना इसे, तो हम लोगों ने हायरिंग वाला सिस्टम रखा है कि भाई करंट की डायरेक्शन को दिखाएगा वेलोसिटी, पर जब लेंथ की बात आई तो हमने वेलोसिटी को लेंथ पे डाल दिया। सो आई होप यू आर क्लियर विद दिस टॉपिक, डन है? सो प्लीज नोट इट डाउन आवर सेकंड टॉपिक फॉर टुडे व्हिच इज फोर्स एक्टिंग ऑन करंट कैरिंग कंडक्टर इन अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। ओके, सो यहां से कंक्लूजन क्या निकला, तो प्लीज इसके लास्ट का कंक्लूजन आप लोग खुद लिखेंगे, वो मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं। What is conclusion? Conclusion is that, क्या है conclusion? That whenever the current carrying conductor is placed in a uniform magnetic field, external uniform magnetic field, it experiences force. जब भी एक current carrying conductor को magnetic field में रखेंगे तो उसे क्या experience होगा? Force. वो भी कितना? BIL sin theta. ओके, और यही फोर्स हमें एक्सपीरियंस होता है जब भी एक करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं। डन, सो प्लीज नोट इट डाउन। चलिए मैं इसके थोड़े से कुछ केसेस हैं वो विद इन 5 मिनट्स करके आज के लेक्चर को ओवर आउट करते हैं बेटा। एंड व्हाट इज दैट, लेट्स डिस्कस अबाउट। तो हमारे पास फोर्स का फॉर्मूला क्या आया, फोर्स एफ इज इक्वल टू बिल साइन थीटा। तो लेट्स मेक अ केस, केस नंबर 1, इफ theta is equal to 0 degree or 180 degree. Theta 0 का मतलब क्या है? Theta 0 का मतलब, okay, मैं यहां से रब कर रहा हूं। What is the meaning of theta? Theta का मतलब मालूम है? इसका मतलब length vector is parallel to magnetic field vector. Parallel. या फिर you can say length vector is anti-parallel to magnetic field. या तो लेंथ वेक्टर मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल है, और लेंथ वेक्टर यानी सीधी सी बात है, घुमा के अगर बोलूं तो करंट, सीधा तो नहीं बोलूंगा बट हम इसे इनडायरेक्टली घुमाएंगे क्योंकि ये वो सीधा सवाल है। ऐसा बात है ना, कोई क्राइम करवाना चाहता है, एक बॉस है, उसने दूसरे को हायर किया, उसने दूसरे को हायर किया, वो सबके सामने तो आ नहीं सकता ना, तो छुप छुपा के काम कर रहा है, बट हमें मालूम है कौन काम कर रहा है, ये मालूम है मेन इसके पीछे का मुद्दा कौन है। तो केस पहले से सॉल्व होता चल रहा है, तो मेन इसके पीछे की डायरेक्शन करंट की है। हाँ, सामने यही रखा हुआ है, तो एक तरीके से मोहरा है लेंथ वेक्टर। तो लेंथ वेक्टर का डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड का अगर पैरेलल है, पैरेलल मतलब सेम डायरेक्शन है, पैरेलल का मतलब तो आप जानते हो ना, सेम डायरेक्शन, और एंटी पैरेलल का मतलब अपोजिट, एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट, 180 डिग्री। ओके, तो अगर आपका करंट और मैग्नेटिक फील्ड अगर सेम है, या फिर अगर आपका करंट राइट में जा रहा है और मैग्नेटिक फील्ड लेफ्ट में जा रहा है, यानी एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट है, तो आपका फोर्स क्या आएगा, बी आई एल साइन 0 डिग्री, और साइन 0 की वैल्यू 0, तो फोर्स कितना 0। यानी अगर आपका करंट और मैग्नेटिक फील्ड सेम डायरेक्शन में है, या फिर कॉस साइन 180 की वैल्यू, अगर आप याद करें मैंने आपको वो ट्रिग्नोमेट्री टेबल पहले ही लिखवा रखी है क्लास 9th में, रिमेंबर ऑल द ट्रिग्नोमेट्री वैल्यू फ्रॉम 0 डिग्री टू 180 डिग्री तक हमने सब लिखा है। तो साइन 0 0 साइन 180 फिर से 0, इसका मतलब अगर आपका करंट कैरिंग कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड के साथ सेम डायरेक्शन में है, यानी करंट इधर जा रहा है और मैग्नेटिक फील्ड भी इधर ही लग रही है, तो दोनों अगर सेम डायरेक्शन में है तो भी फोर्स 0, और अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है तो भी कोई फोर्स एक्सपीरियंस नहीं होगा। और ये एक और इंटरेस्टिंग बात आई कि मैग्नेटिक फील्ड है, करंट है, लेंथ है, बट फिर भी फोर्स नहीं लग रहा। तो जरूरी नहीं कि करंट कैरिंग कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में रखे तो हर बार फोर्स ही हो, ये भी पॉइंट पिक कीजिए। दैट इट इज नॉट नेसेसरी ऑलवेज दैट द कंडक्टर शुड एक्सपीरियंस द फोर्स व्हेनेवर इट इज प्लेस्ड इन एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, हर बार जरूरी नहीं है। और वो कंडीशन क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड भी दी, करंट भी दिया, और फिर भी फोर्स नहीं मिला, वो तब हो सकता है जब थीटा 0 या 180। ओके, एंड देयर इज वन मोर केस जिसके ऊपर मैं हाईलाइट करना चाहता हूं, इफ थीटा इज 90 डिग्री, मींस लेंथ वेक्टर इज परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, यानी लेंथ वेक्टर यानी किसकी डायरेक्शन, कौन है इसका बॉस, इसका बॉस है करंट, यानी करंट की डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन अगर एक दूसरे के 90 डिग्री पे हो तो फोर्स कितना एक्सपीरियंस होगा, बिल साइन 90, और साइन 90 की वैल्यू 1
जो कि इसकी सबसे मैक्सिमम वैल्यू है। कैसी वैल्यू है? मैक्सिमम। साइन की मैक्सिमम वैल्यू क्या जाती है ट्रिग्नोमेट्री में? वन। और अगर साइन की वैल्यू वन है तो ये फोर्स आपका सबसे मैक्सिमम है। यानी किसी भी कंडक्टर को मैक्सिमम फोर्स कब लग सकता है? जब वो मैग्नेटिक फील्ड के साथ, यानी जब करंट मैग्नेटिक फील्ड के साथ कितना डिग्री पे हो? 90 डिग्री पे। इस कॉन्सेप्ट को हम फ्यूचर में यूज करेंगे एंड वी विल मीट विद दिस कॉन्सेप्ट विद वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिकल डिवाइस जो आपकी डेली लाइफ में होता है, एंड दैट डिवाइस इज इलेक्ट्रिक मोटर। एंड इलेक्ट्रिक मोटर इज गोइंग टू बी आवर नेक्स्ट लेक्चर। हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में इलेक्ट्रिक मोटर पे वर्क करने वाले हैं। एंड अगर मैं आज ही आपको इलेक्ट्रिक मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल बताऊं, तो हम क्या करते हैं इलेक्ट्रिक मोटर में? हम करंट पास करते हैं और मोटर घूमने लगती है, और उस फोर्स को, वो जो मोटर रोटेट कर रही है, उससे अब हम कुछ भी करवा सकते हैं। फैन को रोटेट करवाते हैं, वॉशिंग मशीन में यूज करते हैं, मिक्सर ग्राइंडर किचन में यूज करते हैं, आपको कहाँ यूज करना है आपकी मर्जी है, बट वो फोर्स अब हमें काम करके दे रहा है। तो यानी सीधी सी बात है, हम उसे करंट देंगे, यानी कौन सी एनर्जी देंगे? इलेक्ट्रिकल एनर्जी देंगे, और वो हमें क्या देगा? फोर्स देगा। फोर्स यानी कौन सी एनर्जी? मैकेनिकल एनर्जी। और यही इलेक्ट्रिक मोटर की डेफिनेशन है, और हम यहीं से शुरुआत करेंगे नेक्स्ट लेक्चर। द डिवाइस विच कैन कन्वर्ट इलेक्ट्रिकल एनर्जी इनटू मैकेनिकल एनर्जी। बट वो करंट से फोर्स क्यों बना के देगा? बिकॉज ऑफ दैट फोर्स, दैट व्हेनेवर द करंट कैरिंग कंडक्टर इज प्लेस्ड इन अ यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, इट ऑलवेज एक्सपीरियंस व्हाट? फोर्स। उसे हमेशा फोर्स एक्सपीरियंस होगा, और यही हमारा वर्किंग प्रिंसिपल है कल मींस नेक्स्ट लेक्चर में आने वाले डिवाइस। ओके, सो प्लीज कंप्लीट टुडेज लेक्चर। आज के लेक्चर को कंप्लीट कीजिए, अंडरस्टैंड कीजिए, फिर वही टुडेज लेक्चर इज मोस्टली अगर मैं आपको कहूं एनटीएससी बेस्ड है, फॉर्मुलेज डायरेक्टली एनसीईआरटी में सीबीएसई में नहीं है, बट लॉजिक सारा सीबीएसई का है। जो लॉजिक सीखा कि चार्ज पार्टिकल को फोर्स, तो शायद इस फॉर्मूले से चार्ज पार्टिकल को फोर्स है। तो अगर आप अपने इंडेक्स एक्सरसाइज, हम एंड में करते हैं, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि अपने इंडेक्स एक्सरसाइज को साथ के साथ सॉल्व करते जाइए, एंड इन द इंडेक्स एक्सरसाइज यू विल डेफिनेटली फाइंड अ क्वेश्चन। आपको एक क्वेश्चन मिलेगा जिसमें चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा है और उसे फोर्स किस डायरेक्शन में मिलेगा। अब वो फॉर्मूले तो नहीं लिखे हम लोगों ने, वो डायरेक्शन भी देखी फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, कुछ पुरानी और कुछ नई चीजें सीखी जो एनसीईआरटी ने डिस्कस नहीं की, एंड आई होप यू गेट इट दैट पॉइंट। If you found any difficulty, अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह जाता है, प्लीज यू आर फ्री टू कॉन्टेक्ट मी। आपको मालूम है आपको कॉन्टेक्ट करना है, ऑन YouTube, WhatsApp, प्लीज गो विद दैट। ओके, वी विल मीट इन द नेक्स्ट विद द वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिकल डिवाइस, इलेक्ट्रिक मोटर। और आप बोलिए सीबीएसई में एक बड़ा सा क्वेश्चन, 5 नंबर का क्वेश्चन आता है इलेक्ट्रिक मोटर के ऊपर, तो उसके साथ हम लोग वर्क करेंगे कल। ओके, सो प्लीज कंप्लीट दैट पार्ट।